चले राजा तनेराज सिंह जैसलमेर के राजा थे। उन्होंने उस समय रेवन्यू में जाके आपकी स्टेट में देख रहा है कि और कोई हजारों बीघा मतलब पशुओं के लिए ओरण बनवाई, गोचर बनवाए पशुओं के लिए भी आने वाली पीढ़ी में कहाँ चरेंगे, तो इतना वो समर्पित था। राजा तनु हाँ। जो जैसलमेर के थे, उन्होंने उस समय बहुत बड़ी जमीन और हजारों बीघा जमीन गायों के ओरण के लिए छोड़ी। और आज हम क्या कर रहे हैं, गायों की गोचर को खा रहे हैं, गोचर पे कब्जे कर रहे हैं। सरकारें भी गोचर पे पट्टे दे रही है कि क्या सारी जमीन सारी जगह इंसान को चाहिए? सोचिएगा जरूर। जय गौ माता। जय गौ।